भारत में 10 हॉर्स पावर के अंदर आने वाले 3 ऐसे ट्रैक्टर जिन्हें आप कम कामों के लिए आंख बंद करके खरीद सकते हो। और अभी के टाइम पर आपके पास कौन सा ट्रैक्टर है? नंबर 1 पर आता है विजय मिनी ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर 10 हॉर्स पावर के साथ आता है और ये छोटे किसानों के लिए सबसे अच्छा है। नंबर 2 पर आता है VST 95 DI पावर टीलर। ये ट्रैक्टर ओनली 9 हॉर्स पावर के साथ आता है। वैसे तो ये ट्रैक्टर भी बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी का है। नंबर 3 पर आता है ए गुड वॉकिंग ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर भी 10 हॉर्स पावर के साथ आता है। वैसे तो ये ट्रैक्टर भी बहुत अच्छा है।